दोस्तों, कस्टमर का कंप्लेन होता है कि मेरे गाड़ी के नीचे से गियर बॉक्स साइड से ऑयल लीकेज होता है। तो दोस्तों उसमें हम लोग क्या करते हैं मालूम है क्या, कि गाड़ी में जब देखते हैं कि गाड़ी के नीचे से गाड़ी के नीचे से जब ऑयल लीकेज होता है दोस्तों, तो हमें गियर बॉक्स खोलना होता है। गियर बॉक्स खोलने के बाद हम चेक करते हैं कि गियर बॉक्स के जो इनपुट शाफ्ट आता है, जो शाफ्ट दिख रहा है इनपुट शाफ्ट, या एक ऑयल सील लगा होता है। दोस्तों ये ऑयल सील डैमेज होने से क्या होता है, ऑयल लीकेज होता है। देखो ये ऑयल लीकेज होने से क्या होता है, हमारे क्लच ये इसके पीछे आता है। ये देखिए ऐसा ऑयल लीकेज है, ये इसके देखिए इसके पीछे लगता है, ऐसा इसके पीछे आता है ऑयल। ये इनपुट शाफ्ट है। ये ऑयल सील लीकेज होने से क्या होता है कि जो इसका ऑयल है क्लच प्लेट के ऊपर जाता है, वहाँ जाने से क्या होता है, गाड़ी जर्डिंग करता है, पिकअप नहीं लेता है। दोस्तों अगर आपको ऐसा केस मिलता है कि गाड़ी के नीचे से कोई ऑयल लीकेज है गियर बॉक्स साइड से, तो आप गियर बॉक्स खोलिए। खोलने के बाद आपको मालूम पड़ेगा कि इनपुट शाफ्ट से ही ऑयल लीकेज होता है। इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।